तो हाय गाइस, दिस इज जस्ट टाटा 27 एमएच। तो आज भाई बहुत कुछ खास है हमारे पास। हमारे साथ है सौरभ भाई। क्या बोलते भाई? और सौरभ भाई ने लिया है नया घोड़ा, जिसका वीडियो हमने पेंडिंग रखा हुआ है। तो वो चीज़ अपने को आज आजमाना है। वो करिश्मा है भाई। ये चीज़ बलाव में गिन ली जाती है और ये है 210। तो 150 सीसी से हम आज उड़ी मारने वाले हैं 150 पे, सॉरी 210 पे। और मजा चखने वाले हैं हम एक्से मार का, जो कि भाई विंडशील्ड के साथ आता है। वाइजर जो कि अंदर अलग सा होता है, चेंज होता है यहाँ से, इसकी बटन है वो चेंज करेंगे। लेकिन अभी देखते हैं चला के। तो चलो भाई घुस, और क्या परफॉर्मेंस आता है। तो घुसते हैं भाई अपने गोप्रो में।